नमस्कार, मैं फार्मासिस्ट सज्जाद अंसारी आप सभी को मेरे फेसबुक पेज एवं यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। डियर फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में कफ सिरप पीने से लगभग 15 बच्चों की असामयिक मृत्यु हो गई। इस न्यूज़ से आजकल पेरेंट्स में एक डर का माहौल है अपने बच्चों को लेकर। आज हम बात करेंगे कि ये किस सिरप को पीने से इन बच्चों का मौत सामने आया है। सबसे पहले डेक्सामेथासोन एंड क्लोरोफेनेरामाइन मेलेट का एक कंपोजिशन आता है मार्केट में। ब्रांड नेम होता है एलेक्स जूनियर, अस्थाकांडियाक्स जूनियर, अलग अलग कंपनियां अपने हिसाब से बनाती हैं। इसी तरह का एक कफ सिरप एक डॉक्टर साहब ने बच्चों के लिए प्रिस्क्राइब किया था, जिससे ये समस्या आया। दूसरा सिरप जो था वो कोल्ड फार्मूला था। कोल्ड फार्मूला मतलब सॉल्विन कोल्ड वगैरह जो सिरप आता है वही फार्मूला था। उसमें क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट एंड पैरासिटामॉल एंड फेनाइलफ्रिन का कंपोजिशन था। सरकार ने अपने एडवाइजरी में पहले ही बताया है, राजस्थान सरकार ने भी, मध्य प्रदेश सरकार ने भी और केंद्र सरकार ने भी, कि 2 साल से कम के बच्चों को कोई भी कफ सिरप नहीं देना है। उनको ऑल्टरनेट उपचार से ही ठीक करने की कोशिश करेंगे। नॉर्मली जो वायरल होते हैं सर्दी जुकाम खांसी बच्चों में या किसी भी बड़े एडल्ट में भी 3 से 7 दिन के अंदर में अपने आप सही हो जाता है बिना किसी का दवा लेने से। इसलिए सरकार ने मना किया है कि छोटे बच्चों 2 साल से कम के बच्चों को कोई भी कफ सिरप न दिया जाए और 5 साल से कम के बच्चों को भी बचा जाए कि कफ सिरप देने की ज़रूरत न पड़े। तो अब हम जानेंगे कि अगर कफ सिरप नहीं देना है और फिर भी सर्दी सर्दी जुकाम खांसी है तो उसे किस तरीके से ठीक किया जाता है, अल्टरनेट उपचार क्या क्या हो सकते हैं। अल्टरनेट उपचार की अगर बात करें तो माँ सबसे बड़ी डॉक्टर होती है अपने बच्चों को ठीक करने के लिए। जैसे कि हम लोग देहात में देखते हैं कि माँ अपने बच्चे को सरसों का तेल, अजवाइन और लहसुन पकाकर बच्चों के हाथ के तलवे, पैर के तालू हल्का सीने पे मसाज करती है, हल्का सा मुँह में खिला देती है, हल्का सा नाक में डाल देती है, जिससे कि बच्चे का कफ और स्नीज़िंग दोनों आराम रहता है। मेरे देखने से ये सबसे अच्छा उपाय है बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी से बचाए रखने से। बाकी आप लोगों को ये बताना ज़रूरी है कि बिना डॉक्टर को दिखाए कोई भी कफ सिरप अपने बच्चे को ना दें। यह बहुत ज़रूरी है कि छोटे बच्चों को कफ सिरप देने से बचा जाए। नमस्कार, थैंक यू।